सामना है आ गया हिमांशु आ गया। चले दिखाना हमारा भाई वीडियो अच्छी से बदलो नीचे ने हाँ नाल नहीं सारा कोई नाल नहीं डोली सजा के रखना वही लगा के यार ये भी हंसी नहीं चुम्मा है रवाना है बस मार लिया जो दिया मुझे मत उतरना इतने चुम्मे को चुम्मा है चुम्मा दे तुम आजा चुम्मा दे दे चुम्मा दे दे चुम्मा तूने का वादा मुझे दिया तूने ये वादा और तू ना
बॉडी दिखा दो, इधर बॉडी दिखा दो, बॉडी वो दिखा दो मसल। ये हैंग हो रहा वृंदावन धाम नहीं ना सर, वृंदावन बिहारी के नाम से वृंदावन धाम बिहारी लाल की भागवत गौरव बच्चों बिहारी लाल की क्या बोली जाती बात बिहारी क्या है जो बालों को डरा रहा लिगड़ने से। हिसाब किताब अच्छा चलो देखिए हाँ मन में इच्छा मत रखो भैया, कुआ भैया कुआ हसनपुर वाला। अरे कोई भी कर रहा है। दर्शक भैया पूरे ब्रह्मांड के अंदर बंसी बजाते हुए हर मंदिर में कृष्ण भगवान बंसी को बजाते हैं। गंडू हम तो नहीं जानते। हाँ तो वही तो मोटा। मैं पीछे गिर जब्बा। चलो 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 निकल के जाओ, निकल गए तिन्नों के तिन्नों। अच्छी बात है ना, कल वो हम मर गए तो उसने देख के तो स्टेटस पे तो लगाए दे दो, चला गया चांद आसमां को छोड़ के। सही बात है भाई, फोटो खिंचवा लो, काम आवेगी। मिस यू स्टोरी कभी भी लग सका, फोटो खींचते रहो उसकी। वीडियो काम आएगी मेरे, अगर नंबर बना दी तो देखियो, देख लो इधर।
देख रहे हो, देख रही, देखो देख देख देखो ये देख के तो हल्का होगा। भाई फिजिकल का तुम्हारा कैसा रहा? फिजिकल बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात ना, एकदम मस्त। बकचोदी कैसा कर रहा है? बकचोदी बकचोदी कर रहा है कैसा? देख देख यहाँ देख कितनी चुलबुली सी घूम रही है, देख करो मत। वो देख कैसा मटक रही पीछे, देख उसे मैं दिखा भी लोग उसे, देखो उसे है और ही यार इसमें बना है वो जूम वाला, जूम वाले में बना है वो, ऐसा नहीं बनती। हाँ देखो, हाँ देख रहे हो उसे, वो पीछे से घूम रही वो चुलबुली सी, अच्छी लग रही है ना एकदम। अगर हमें पता होता हो क्या है तो हम यहाँ थोड़ी ना होते। अब देखिए क्या है वो, चली गई चुलबुली गई। बहन तो नास्ती है तो कौन ले रहा क्या कहते हैं, आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। हेलो गाइस, आज हम आए हैं कहाँ? ताजमहल देखने। आज दुनिया का 7 बजे 8 बजे को मेरे साथ 8 बजे को 8 बजे लगाए चश्मे, हमने छेड़ दी और गोली मार दी। अरब हो गया ब्लैक कोबरा यार बेटे, कैमरे वाले। ऐसी क्या चीज़ है जो दुनिया को यहाँ आकर्षित कर रही है? ये वाली बात है मानसो, ऐसी क्या चीज़ है जो दुनिया को आकर्षित कर रही है? आज हमने तो देखा, तो हम यही देखना आए। तो आज हमने फिर यहाँ से देखा, क्या देखा कि यहाँ कोई ऐसी चीज़ है, सरप्राइज दिखाएगा भाई मेरा बाद में। तो भाई भाई भाई, ये है पता नहीं क्या ले लिया फोटो। घूम घूम घाघरे की तरफ घूम, आगरे की तरफ। बस से बना तो रहोगे अब। देख देख मुड़ के वंश, मुड़ मुड़ के ना देख देख। हो गया बहन चोदे, तेरे फोन में क्या करा? इतने अपना फोन नहीं लिया, बहुत कितने इतने से वीडियो बना दी। ठीक है, कुत्ता अलाव है यहाँ पे? कुत्ता अलाव है यहाँ पे? वो मत देखा तू, ये कुत्ता बहुत ठीक है। तो कह रहा हूँ बहन के लौटा पापा लोग कह रहे अलाव तो होगा, बहुत ठीक है। 250 रुपये दिए तुझे मैंने टिकट के, मेरे तो तू लेगा जिंदगी के। दिल
दिल में अब कोई ख्याल भी नहीं। आज नाम तो बताऊंगा